गाइस, आप में से काफी सारे यूजर्स एक नया पावर बैंक परचेस करने की सोच रहे होंगे, लेकिन हर एक व्यक्ति की पॉकेट अलाउ नहीं करती कि वह 1000 रुपए से लेकर 2000 रुपए तक का ब्रांडेड पावर बैंक परचेस कर सके। तो इसीलिए आज मैं आपके लिए स्पेशल एक पावर बैंक लेके आया हूं और इसकी अनबॉक्सिंग और रिव्यू पूरा डिटेल से बताऊंगा। इसका प्राइस मात्र 199 रुपए है। इस वीडियो में आपको मैं ये भी बताऊंगा कि इसका प्राइस मेरे को 199 रुपए में कैसे पड़ गया। सारी डिटेल इस पावर बैंक से रिलेटेड आपको इस वीडियो में मिल जाएगी। तो गाइस, ज्यादा समय ना लेते हुए, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लो, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लो। तो गाइस, चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। गाइस, इस पावर बैंक को मैंने पेटीएम मॉल से परचेज करा है। इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से जाके आप इसे परचेज कर सकते हैं। वहां पे इसका प्राइस 399 पे लिखा होगा और नीचे ही इसके अलग अलग तरह के डिस्काउंट आपको देखने को मिल जाएंगे कि मूवी टिकट, रिचार्ज, इलेक्ट्रिसिटी बिल का आप 200 रुपए तक का डिस्काउंट पा सकते हो। तो मैंने इलेक्ट्रिसिटी के ऊपर मैंने सेलेक्ट किया था, तो वहां से मुझे 200 रुपए का एक प्रोमो कोड आ गया था, जिससे मैंने रिचार्ज मतलब बिल पे किया, तो वहां से मेरे को 200 रुपए कैशबैक हो गए थे। तो ये मेरे को पड़ गया मतलब 199 रुपए का। ठीक है, अब इसकी डिलीवरी भी काफी ज्यादा फास्ट थी, 2 दिन के अंदर मेरे घर पे आ गया। अब ये देखिए, इसकी पैकिंग काफी ज्यादा जबरदस्त है। अंदर इसके अंदर आपको थैली के अंदर बिल मिल जाएगा इसका जो आपने परचेज करा है। इसकी पैकिंग बिल्कुल शानदार है, पावर बैंक को कुछ भी ना हो इसलिए इन्होंने ऐसी पैकिंग करके दी है। काफी मजबूत और काफी सॉलिड, अगर गिर भी जाए तो पावर बैंक अंदर से डैमेज नहीं होगा। पूरी टेप, पूरी अच्छी फोम लगाई हुई है। अब मैं फोम को भी एक बार काट लेता हूँ, जो टेप टूप लगी हुई है इसे काट लेता हूँ अंदर से। पावर बैंक देखते हैं कैसी डिब्बी है। डिब्बी भी काफी ज्यादा अच्छी लगी है मुझे, पूरी सेफ्टी के साथ दिया हुआ है। कोई ब्रांड तो नहीं है, ये साफ शो हो रहा है कोई बड़ा ब्रांड नहीं है, ये मतलब एक चाइनीज प्रोडक्ट ही है, ज्यादा बड़ा नहीं है। तो यहाँ पे साफ मेंशन है चार्जर, और यहाँ पे और ज्यादा डिटेल इसके अंदर कुछ भी नहीं लिखी हुई इस पावर बैंक के बारे में। चलिए आप पावर बैंक को देख लेते हैं अंदर से। ये खोल लेता हूँ मैं एक बारी। अब ये थोड़ा बाहर निकाला, थैली में पैक है, चलो अच्छी बात है। अंदर कुछ और भी दिख रहा है, थोड़ा उसको भी मैं निकालता हूँ एक बारी। ये इसके साथ वायर दिया है पावर बैंक को चार्ज करने के लिए या दूसरे डिवाइस को चार्ज करने के लिए। अगर आपके पास वायर पड़ी है तो आप उससे भी चार्ज कर सकते हैं। तो ये पावर बैंक को देख लें, काफ़ी प्रिटी और काफ़ी बेहतरीन शेप है। क्वालिटी वाइज, हर एक चीज़ के वाइज क्वालिटी बड़ी बेहतरीन मेरे को लगी है। सॉफ्टनेस, हर एक चीज़ अच्छी है। ऊपर आपको एलईडी लाइट दिख जाएगी, मतलब आप टॉर्च भी चला सकते हो। यहाँ पे चार्जिंग पॉइंट है, मतलब इस पावर बैंक को चार्ज करने के लिए इस वायर से, या दूसरा अगर आपके पास चार्जर है तो आप उससे भी चार्ज कर सकते हैं। इसमें आपको 3 पॉइंट मिलेंगे, 3 मोबाइल एक साथ चार्ज कर सकते हो। तो क्वालिटी वाइज काफी अच्छा है। जो ये बटन है, बटन आपको सिर्फ टॉर्च चलाने के लिए है। नॉर्मली आप कोई भी जैसे इसको ऑन करने या ऑफ करने की जरूरत नहीं है, ये ऑटोमेटिक सब कुछ है इसके अंदर। आप जैसे ही फोन को कनेक्ट करोगे तो ऑटोमेटिकली ये चार्ज होना चालू हो जाता है। तो इसको मैंने यूज अच्छे से करा है, काफी अच्छा है। आगे आपको मैं इसकी डिटेल बताऊंगा कि कैसे कैसे कितने स्मार्टफोन को ये एक साथ चार्ज करता है और कितना टाइम लेता है। हर एक डिटेल आपको लास्ट में वीडियो में पता चलेगी। पहले इसकी अनबॉक्सिंग देख लेते हैं। अब इसको मैं आपको एक बार चार्ज करके दिखाता हूँ, कोई सा भी एक स्मार्टफोन। जैसे मेरे पास एक सैमसंग का स्मार्टफोन है, तो एक बार आपको मेंशन करके दिखाता हूँ कि ये तीनों पोर्ट से चार्ज होता है या नहीं होता। तो इसके अंदर मैं एक बार कनेक्ट कर लेते हैं। ये कनेक्ट कर लिया। अब मैं सबसे पहले एक पॉइंट में लगा के देखता हूं कि ये चार्ज कैसे होता है। मेरे को कोई बटन दबाने की जरूरत नहीं, क्योंकि इसका पूरा सिस्टम ऑटोमेटिक है। अब इसके अंदर जो पॉइंट है वो थोड़े से मतलब आपको जोर लगाना पड़ेगा तभी ये अंदर लगेगा, ज्यादा जोर नहीं, हल्का सा। जैसे नॉर्मल चार्जर होता है, चार्जर में कम जोर लगता है, इसमें थोड़ा सा एक्स्ट्रा जोर लगेगा। कनेक्ट करते ये देखिए ऑटोमेटिकली चार्ज हो गया। आपको कोई बटन दबाने की जरूरत नहीं, कोई कुछ करने की जरूरत नहीं है। ये इसकी खास बात है। ठीक है, अब आपको मैं थोड़ा सा इसका और एक्सप्लेन कर देता हूं कि इसके अंदर आपको जो लाइट दिख रही है, एलईडी लाइट जो जली थी, वो भी मैं आपको बताता हूं। एक बार पावर बैंक को मैं उठा लिया। अब यहाँ पे देखिए आपको एलईडी दिख रही है ना, 75% क्या है, 50%, 25%, ऊपर 100% लिखा हुआ है। ये परसेंटेज एक तरीके की कि आपका पावर बैंक कितने % चार्ज है। मेरा ये नया आया था तो 75% चार्ज था, तो ये वो इसके अंदर बता रहे हैं। तो मैं अलग अलग पॉइंट के अंदर कनेक्ट करके देखता हूं तो उनसे चार्ज होता है या नहीं होता। तो वैसे तो मैंने इससे नॉर्मली अब जैसे फोन को इसको यूज किया, पावर बैंक को तो काफी टाइम पे यूज किया। आपको आगे पूरा वीडियो में पता चलेगा कि ये मैंने कितने टाइम तक कितने मोबाइल में चार्ज करके देखा हुआ है इस फोन को। तो ये पावर बैंक बढ़िया है। अब आगे आपको और इसके बारे में डिटेल बता देता हूं मैं।
गाइस इस पावर बैंक को मैंने पूरा दिन मतलब 2 से 3 दिन तक पूरा यूज किया अच्छे से। इसकी चार्ज भी करके देखा कि ये कितने टाइम तक चार्ज होता है और इससे अपने मोबाइल भी चार्ज करें। तो इसको चार्ज करने में लगभग आप ये मान लो 12 से 14 घंटे तक लग जाते हैं, तो ये फुल चार्ज हो जाता है। अब इसकी कैपेसिटी की बात करी जाए कि इसके अंदर तो आपको ऑनलाइन दिख रहा होगा पेटीएम के ऊपर 15,000 mAh का है। ये वाकई में 15,000 mAh है या नहीं, तो ये आपको मैं बताता हूँ। देखिए मैंने इससे अपना MI A2 का जो स्मार्टफोन है उसके अंदर कैपेसिटी है 3,000 mAh की बैटरी है उसकी। तो उसको मैंने 4 बारी चार्ज करा दिन में, मतलब ये मान लो 3 दिन के अंदर मैंने 4 बार इसको अच्छे से चार्ज करके देखा था उस फोन को। तो उसको चार्ज करा और साथ में 2 बारी मैंने जियो का जो फोन आता है तो उसको मैंने चार्ज करा 2 बारी। तो इससे मेरे को ये अंदाजा लगा है कि ये पूरा मतलब 14,000 mAh तक का तो है इसकी कैपेसिटी। उससे आगे मैंने चार्ज नहीं करा, उसके आगे बस ब्लिंक हो गई थी, रेड लाइट हो गई थी इसके अंदर कि पावर बैंक मतलब खत्म होने वाली इसकी बैटरी, तो ये शो हो रहा था। तो इस हिसाब से ये पावर बैंक मेरे को काफी ज्यादा अच्छा लगा है। प्राइस के हिसाब से तो बिल्कुल बेस्ट। अगर आप और कोई कंपनी का देखोगे तो और काफी ज्यादा कॉस्टली बैठते हैं, तो वो लेने का कोई फायदा नहीं है। इसके अंदर आपको 3 पॉइंट मिल जाते हैं, तो 3 पॉइंट का फायदा भी है, 3 फोन एक साथ चार्ज कर लो। और इस डब्बे के ऊपर आपको ये भी देखने को मिलेगा कि फास्ट चार्जिंग ये सपोर्टेड है, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है। इसके अंदर ये कमी है, फास्ट चार्जिंग नहीं है, इसकी चार्जिंग नॉर्मल है। मैंने जैसे MI A2 को चार्ज किया था तो 1 घंटे के अंदर 35% चार्ज हुआ था। तो आप इससे अंदाजा लगा सकते हो कि इसकी चार्जिंग कितनी फास्ट है। मतलब नॉर्मल चार्जिंग है, ज्यादा फास्ट नहीं है, नॉर्मल जिसे कहते हैं। मतलब ये मान लो मेरा 3.25 घंटे के अंदर फुल चार्ज हो गया था 3,000 mAh 3.25 घंटे में। ठीक है, पावर बैंक के हिसाब से ठीक है, आपको डायरेक्ट इलेक्ट्रिसिटी तो नहीं दे रहे, मोबाइल को पावर बैंक से कर रहे हो। तो इसकी मेरे को चार्जिंग काफी ज्यादा अच्छी लगी, इसकी कैपेसिटी भी काफी ज्यादा अच्छी है। तो मेरे हिसाब से ये बेस्ट पावर बैंक है, प्राइस के हिसाब से है। अगर आप परचेस करना चाहते हैं तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, पेटीएम से आप परचेस कर सकते हैं और अपने पास आप मंगा सकते हैं। तो गाइस अगर आपको मेरी यह इन्फॉर्मेशन पसंद आई तो इस वीडियो को करें लाइक, ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और मेरा चैनल अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दें। थैंक यू।